नमस्कार। आज हम चर्चा करेंगे बच्चों की खांसी से कैसे उनको बचाया जाए, खांसी हो गई है तो, और खांसी ना हो इसके लिए हम क्या उपाय करें। तो सर्वप्रथम मैंने ये यहाँ पे बच्चों को सर्दियाँ जैसे शुरू होती हैं तो छोटे 6 साल तक के बच्चों को हम खांसी से कैसे बचाएं, उसके लिए मैंने ये सिंपल लहसुन लिया है। देखिए ये लहसुन है, सिंपल नॉर्मल लहसुन है जो मार्केट में मिलता है। उसके हमने यहाँ पे 5-6 ये कली बोलते हैं या पीस बोल दीजिए, ये लिए हमने और इनको हमने छील लिया। ये 5 या 7 लहसुन की कली लेके हमने छील लिए। ये मैं आपको बता रही हूँ खांसी से बचने के उपाय, और हो गई है तब भी आप कर सकते हैं। लेकिन यदि आप पहले से ये उपाय कर लेंगे, ये आप 1.5 महीने से 40 दिन से लेके 6 साल तक के बच्चे के लिए बिल्कुल कारागार है। तो 5 या 7 लहसुन लेंगे और ये सुई धागे में, ये देखिए ये ऐसे हम इन्हें पिरो लेंगे। देखिए लहसुन की स्मेल जो है, इसकी जो गंध है, उससे ही बैक्टीरिया भागते हैं। आप मच्छर मारने के लिए स्प्रे करते हैं ना, उसकी स्मेल से ही मच्छर भागते हैं, मक्खी भागती हैं। तो उसी प्रकार से ये हम 5 या 7 लहसुन की, ये मैं यहाँ पे आपको शॉर्ट में 5 या 7 ले सकते हैं आप। किसी भी धागे में आपने ये इनको पिरो लिया है, ये देखिए ऐसे पिरो लिया। अगर मोटा धागा है आपका तब तो यही धागा ठीक है, वरना आप क्या करेंगी कि जो जनरली बच्चों के गले में काला पीला जो आपको पसंद हो, कोई भी धागा ले लीजिए, उसमें इसको पेंडेंट की तरह ऐसे लगा देंगी। ये ऐसे आपने इसमें लगा दिया, आप इसमें बांध देंगी। ये 7 लहसुन है, ये देखिए पूरी बच्चे को लहसुन की माला जैसी ये बन जाएगी। मैं आपको पूरी विधि दिखा देती हूँ। ये देखिए ये हमने ऐसे लहसुन की माला बना ली है, क्योंकि अगर ये बारीक धागा आप बच्चे के गले में डालेंगे ना तो बच्चे को गले में चुभेगा। तो मोटा धागा लीजिए, उसमें पिरो लीजिए, या ऐसे पेंडेंट जैसा बना के आप गले में डाल देंगे। और ये लहसुन जो है ये आप अंदर उसके बनियान में, अंडर गारमेंट में अंदर चेस्ट पे आनी चाहिए। इतनी बड़ी माला होनी चाहिए कि ये चेस्ट पे आए। इसमें एक विशेष ध्यान आपको रखना है कि जब ये लहसुन सूख जाएंगे थोड़े दिन पहनने के बाद, तो आप ये माला बदल दें, क्योंकि सूखे हुए लहसुन में उतनी स्मेल भी नहीं रहेगी और वो बच्चे को चुभ भी सकते हैं। छोटे बच्चे बहुत नाजुक होते हैं। तो ये बनियान के ऊपर ये आप 40 दिन से 6 साल तक के बच्चे को के ऊपर, मैंने खुद एक्सपेरिमेंट किए हुए हैं अपने नाती पोते के ऊपर, तो आप ये उनको पहनाएंगे। सीज़न शुरू होते ही सर्दियों में पहना दीजिए, तो पूरी सर्दी पहना के रखिए, अंदर को कर दीजिए ताकि बच्चे को बुरा भी ना लगे। थोड़ा बच्चे में लहसुन की स्मेल तो आएगी, जैसे लहसुन का डीओ लगाया हुआ। इसके उपरांत, इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, ये गिलोय सत्व है, पतंजलि का गिलोय सत्व है, क्योंकि बच्चे गिलोय की डंडी नहीं खा सकते। ये बेसिकली इम्यून सिस्टम को, हमारी रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाते हैं, उसको स्ट्रेंथ देते हैं। तो आप ये बच्चों को थोड़ा सा चने की दाल जितना, चलिए अब चने की दाल जितना, ये देखिए मैंने बूरा मिला के रखा हुआ है, तो ये डबल दे देती हूँ मैं। ये इतना गिलोय मीठा मीठा लगता है, ये देखिए इसमें मैंने बूरा मिलाई हुई है, देखिए इसलिए डबल क्वांटिटी कर दी है। 1 चुटकी भर, टेस्टलेस है ये आप बच्चों को बिल्कुल टेस्टलेस है, और बूरा मिला दी तो ये और भी मीठा हो गया। ये आप देते हैं तो न केवल खांसी, बाकी सारी बीमारियों से बच्चे की रक्षा होती है। तो ये तो आप वैसे भी दे सकते हैं, हमेशा दीजिए। बुखार, खांसी, जुकाम, लीवर खराब, कोई प्रॉब्लम होगी ही नहीं, क्योंकि गिलोय घनबटी और गिलोय की डंडी तो बच्चे खा नहीं सकते। तो हम उनको ये गिलोय सत्व, पतंजलि का है ये, मेरे पास पतंजलि के ही ज़्यादातर होते हैं। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, बच्चों के लिए खांसी हो गई है तो ये लहसुन हमने जो लिया था, छील लिया। एक देखिए अगर 1 साल का बच्चा है तो आप 1 लहसुन ले लीजिए, और इस लहसुन को हम अच्छी तरह कूट लेंगे। ये इसमें थोड़ा सा हम पानी भी डाल देते हैं, 1 बूंद पानी डालना है, चम्मच से ही डाल के मैं आपको दिखा देती हूँ। ये थोड़ा सा पानी डाला आपने, और ये लहसुन को हमने बारीक कूट लिया है। मैं आपको सब प्रैक्टिकल करके दिखाती हूँ, ताकि आजकल बच्चियों से कोई गलती हो ही ना। कि ये लीजिए, और इसको चाहें तो आप थोड़ा सा गरम कर लीजिए, नहीं भी करेंगी तो भी चलेगा। ये लहसुन ले लिया आपने, पीस लिया, ये देखिए बिल्कुल, और इसमें थोड़ा सा आप मिला दीजिए शहद। ये मैं आपको
ये देखिए शहद मिला दिया इसमें थोड़ा सा हमने, मैंने बॉटल से ही मिला दिया, जल्दी में आप चम्मच से भी मिला सकते हैं। तो ये हमने अच्छी तरह इसको मिला दिया, ये देखिए, और ये पीसा हुआ है। अगर आप ये बच्चे को दे देती हैं तो उसका इम्यून सिस्टम, रोग प्रतिरोधक शक्ति जो है वो बढ़ेगी और उसको कोई रोग नहीं होगा। ये आप बच्चे को किसी समय भी दे सकते हैं, ऐसा कोई खाली पेट देने का इसका नियम नहीं है छोटे बच्चों को। और बहुत छोटा बच्चा है ये भी आप 6 महीने के बाद बच्चे को, क्योंकि 6 महीने तक तो बच्चा माँ के दूध पे ही निर्भर होता है, तो आप ये यदि प्रतिदिन दे देती हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, या कभी भूल गए तो भी कोई बात नहीं। तो उनकी खांसी, ज़ुकाम, पेट की प्रॉब्लम, ये भी जो गिलोय काम करता है वही ये लहसुन भी काम करता है। तो उनकी रोग प्रतिरोधक शक्ति जो आपको कन्वीनियंट हो, सुविधाजनक हो, आप कुछ भी, गिलोय का सब तो बिल्कुल आसान है, बुरा मिला के रख लीजिए, आप लहसुन भी दे सकते हैं। और यदि बच्चे को खांसी हो गई है तो ये मैंने इससे पहले वाली वीडियो आप देख सकते हैं, उसका लिंक नीचे दिया हुआ है, उसमें मैंने ये अजवाइन, सरसों का तेल, वो मैंने पतंजलि का लिया था, सरसों का तेल और लहसुन, तीनों को, पुरानी वीडियो आप इससे पहले वाली देखेंगे तो उसको मैंने प्रैक्टिकल करके दिखाया। ये आप गरम करके बच्चों की, छोटे बच्चे निवाया, देखिए बहुत गरम नहीं लेना है, ध्यान से सुनिए। तो उसको आप ये थोड़ी अजवाइन हटा के छान भी सकते हैं, वीडियो में भी ये बताया, आप उसके पसलियों में लगा दीजिए बच्चे के, दोनों जैसे विक्स लगाते हैं, इसका कोई पीछे भी और आगे भी, पूरी पसलियाँ पिछली तरफ आगे तक होती है पसलियाँ, गले पे लगा दीजिए, यहाँ लगा दीजिए कनपट्टी पे यहाँ, तो इससे भी बच्चे की खांसी ठीक हो जाएगी। इवन मैं तो निमोनिया यदि बच्चों को हो जाता है तब भी मैं ये तेल की ही, ये गरम सरसों का तेल, अजवाइन और लहसुन गरम करके इसको लगाने से भी तुरंत आराम मिलता है। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा आप कोई प्रश्न पूछना चाहती हो या कोई कमेंट करना चाहती हो तो वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। इसके अलावा मेरा yoga.shashi.sharma नाम से पेज है, उस पर आप दूसरे उपचार भी देख सकती हैं और कोई भी रोग से संबंधित आप प्रश्न भी कर सकते हैं। धन्यवाद।